السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه إلى فخذيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وأن تؤمن بالقدر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت فأجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإحسان قال كأنك ترى قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه كأنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أمارتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة الأراة الأعلى رياء الشاة يتطاولون في البنيان قال ثم انطلق فلبست مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم محترم سامعین دینی و ملی بھائیو خواتین اسلام ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف مدح و کبریائی خالق دو جہاں کے لیے درود و سلام نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں رب العالمین نے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا محترم سامعین آج کا ہمارا یہ درس ہماری یہ گفتگو ایک ایسی اہم ترین حدیث پر مشتمل ہے جسے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے حافظ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے اسی طرح علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ اور دوسرے کبار محدثین نے اس حدیث کو ام السنہ کہا ہے جس طرح قرآن مجید میں سورہ فاتحہ کو ام القرآن سے تعبیر کیا گیا اسی طرح حدیث جبریل کو ام السنہ کہا گیا اس کی وجوہات کیا ہیں اس کے اسباب کیا ہیں کیونکہ اس حدیث میں جہاں سائل نے سوال کرنے والے نے نبی کریم علیہ السلام سے اسلام کی بابت سوال کیا وہیں پر ایمان کی بھی بابت سوال کیا اور ایمان کی بابت سوال کرنے کے بعد جو اسلام کے بنیادی ارکان بنیادی اصول بنیادی قواعد ہیں اس کے عملی طور سے اس کو عملی طور سے کس طرح انجام دینا چاہیے انسان کے احساسات کیا ہونے چاہیے انسان کے جذبات کیا ہونے چاہیے رب العالمین کے تعلق سے جب وہ رب العالمین کی عبادت میں لگا ہو تو اس کی توجہ کیا ہونی چاہیے تو آگے احسان کی بھی بابت سوال کیا اور احسان یہ ایک اہم ترین نقطہ ہے عبادت کے تعلق سے ایک اہم ترین بنیاد اور اساس ہے کہ انسان جب عبادتوں میں مشغول ہو انسان جب رب العالمین کی رضا میں مشغول ہو تو اس وقت اس کے پیش نظر کیا رہنا چاہیے اسی طرح اس حدیث کے اندر دنیا کی بے رغبتی بتلاتے ہوئے قیامت کی بابت بھی سوال کیا گیا اور جب نبی کریم علیہ السلام نے قیامت کی بابت
साहिल और मसूल के इल्म को बराबर करार दिया, तो वहीं पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये भी बतलाया कि क्यामत की कुछ निशानियां हैं, कुछ आसार हैं, कुछ कराइन हैं। जब वो कराइन तुम्हें नजर आ जाए, वो आसार तुम्हें नजर आ जाए, तो समझ लीजिए क्यामत करीम है। तो मोहतरम सामीन, ये हदीस जिसके रावी मशहूर सहाबी खलीफे सानी उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। आप जानते होंगे कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की अहमियत, फजीलत, इस्लाम में उनका क्या मकाम और मर्तबा है। इस्लाम में उनके मकाम और मर्तबे की तायीन करनी हो तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की वो हदीस देखिए जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह इस्लाम को तकवीत पहुंचा, इस्लाम को तकवीत पहुंचा उमर बिन खत्ताब के इस्लाम के जरिए। उमर बिन खत्ताब की अजमत का अंदाजा लगाना हो तो देखिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं कि हर मिल्लत के अंदर कुछ ऐसे लोग पैदा होते थे जो मुहद्दिस होते थे, और मेरी उम्मत के अंदर उमर बिन खत्ताब हैं। उमर बिन खत्ताब ऐसे इंसान हैं जो जुबान से कहते हैं, रब्बुल आलमीन उनकी मुआफिकत में कुरानी आयतें नाज़िल फरमा देता है, चाहे पर्दे चाहे हिजाब का मामला हो, और दूसरे बहुत सारे उमूर हैं जो नबी करीम अलैहिस्सलाम को उमर बिन खत्ताब ने कहा कि इस तरह करना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी मुआफ़क़त में कुरान की आयतें नाज़िल फरमाई। उमर बिन खत्ताब वो सहाबी हैं जिनकी बाबत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि शैतान अपना रास्ता तर्क कर देता है जिस रास्ते से उमर बिन खत्ताब का गुजर होता है। यही उमर बिन खत्ताब है जिससे कैसर और किसरा जैसी अजीम शान सल्तनतें, बादशाहतें खौफ खाती थी सिर्फ उनका नाम सुनकर। जब उनकी सादगी की मिसाल ली जाती है, उनके अदल और इंसाफ की मिसाल ली जाती है, तो तारीख के अंदर आप सिर्फ गांधी जी का कौल देखिए कि गांधी जी ने कहा था कि अगर इस दुनिया के अंदर अदल और इंसाफ का बोलबाला हो सकता है, इस दुनिया के अंदर अमन अमान कायम किया जा सकता है, तो हमें उमर खत्ताब की तरह हुकूमत कायम करनी होगी, उमर बिन खत्ताब की तरह अदल और इंसाफ कायम करना होगा। तो मोहतरम सामीन, ये हदीस के रावी उमर बिन खत्ताब हैं। देखिए इस हदीस के रावी उमर बिन खत्ताब हैं। उमर बिन खत्ताब कहते हैं कि हमारी मजलिस लगी हुई थी, इस तरह आप हर संडे को यहाँ बैठते हैं, इसी तरह सहाबे कराम का मजमा लगा रहता था, नमाजों के बाद बैठते थे और दूसरे औकात में अल्लाह के रसूल के साथ बैठे रहते थे, गुफ्तगू होती रहती थी, सवालात आते रहते थे, वफूद आते रहते थे, तरह तरह के मसाइल पेश आते रहते थे, इसी तरह एक मजलिस लगी हुई थी, सहाबे कराम बैठे हुए थे, इसी दरमियान अचानक एक इंसान आता है, एक इंसान नजर आता है जिसकी बाबत उमर बिन खत्ताब कहते हैं نَحْنُ جُلُوسُ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ذَاتَ يَوْمٍ إِذْ طَلَعَ عَلَيْنَا رَجُلٌ شَدِيدُ بَيَاضِ الثِّيَابِ شَدِيدُ سَوَادِ الشَّعْرِ। हम बैठे हुए हैं, सहाबे इकराम की मजलिस लगी हुई है, अल्लाह के रसूल जलवा अफरोज हैं, आपकी नसीहतें जारी हैं, किसी दरमियान में एक ऐसा इंसान आता है जिसके कपड़े इंतहाई सफेद, जिसका लिबास इंतहाई उजला, इंतहाई साफ सुथरा, और बाल शदीद सवादिशा, बाल इंतहाई स्याह, ला युरा अलैहा फिर सफर, ऐसा इंसान जिसके बाल स्याह हैं, कपड़े इंतहाई सफेद हैं, ला युरा अलैहा फिर सफर, मुसाफिर नहीं लग रहा था, सफर के कोई असरात नजर नहीं आ रहे थे, वला यारिफु मिन्ना अहद, और सहाबे कराम की पूरी मजलिस के अंदर, सहाबे कराम की पूरी जमात के अंदर कोई उसे पहचान भी नहीं रहा था, गोया कि एक ऐसा इंसान जो मकामी नहीं है, मदीना का बाशिंदा नहीं है, और उस पर ऐसे असरात भी नहीं है जो गर्दो गुबार के असरात हों, क्योंकि वो जमाना जो जमाना था घोड़ों का जमाना था, ऊंटों का जमाना था, लोग दूर दराज से सफर करते थे तो थकावट के असरात नजर आते, गर्दो गुबार नजर आते, कपड़े गंद से गुबार से आलूद होते, लेकिन कोई कैफियत मौजूद नहीं थी, ला युरा अलैहिस्सु सफर वला यारिफु मिन्ना अहद, और हम सहाबे कराम की जमात में से कोई भी उसे पहचान नहीं रहा था। वो इंसान आता है और हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फासनद रुबतही इला रुबतही, नबी करीम अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं, हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने आकर, करीब आकर बैठ जाता है, फासनद रुबतही इला रुबतही,
अपने दोनों घुटनों को नबी के दोनों घुटनों से मिला लेता है, और नबी से करीब होकर बैठ जाता है, और अपने दोनों हथेलियों को अपने दोनों रानों पर रख लेता है। देखिए ये साहिल, ये मुसाफिर जो एक दूर दराज मकाम से सफर करके आ रहा है, उसकी बाबत कोई जानता भी नहीं है, किसी को इल्म भी नहीं है, वो नबी करीम अलैहिस्सलाम से आकर मुत्तसिल बैठ जाता है। उसकी कैफियत क्या है, हैयत क्या है, वो इल्म का मुतलाशी है, इल्म का तालिब है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास आकर बैठ जाता है। देखिए इसके अंदर एक बहुत ही अहम तरीन नुक्ता बयान किया गया कि एक इंसान जो तलबे इल्म के लिए निकलता है, इल्म के हुसूल के लिए सफर करता है, उसकी कैफियत क्या होनी चाहिए, उसका जाहिरी लिबास क्या होना चाहिए, उसका वज़ाकता क्या होना चाहिए। हज़रत जिब्रील की इस हदीस के अंदर उसकी रहनुमाई मिलती है कि एक इंसान जब असाज़ा के सामने बैठे, असाज़ा के सामने बैठे इल्म की तलब में निकले, तो उसका लिबास क्या हो जाना चाहिए, मुहतब होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, और इंतहाई अदब के साथ, इंतहाई अदब के साथ, इंतहाई एहतराम के साथ वो बैठे, जिस तरह हज़रत जिब्रील नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने बैठते हैं, सवाल करते हैं, हज़रत जिब्रील या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, ए मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, इस्लाम की बाबत मुझे बतलाइए, इस्लाम क्या है, इस्लाम किन उसूलों का नाम है, किन जवाबित का नाम है, किन कवायद का नाम है, किन बुनियादों का नाम है, मुझे बतलाइए कि इस्लाम है किस चीज का नाम। यूं तो आप मुसलमान की तारीफ बहुत सारी चीजों अहदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बताई है, अल मुस्लिमो मन सलीम अल मुस्लिमूना बिल लिसान ही वदी, मुसलमान वो है, मन सलीम अल मुस्लिमूना बिल लिसान ही वदी, जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हो। इस तरह और बहुत सारी हदीसों में मुसलमानों की तारीफ मिल जाएगी, मुसलमान की तारीफ मिल जाएगी कि मुसलमान किसे कहते हैं, लेकिन ये वो अजीम तरीन हदीस है, ये वो अजीम तरीन हदीस है जिस पर इस्लाम का दारोमदार है, जिस पर इस्लाम कायम है। क्या फरमाया, इस्लाम या मोहम्मद अखबिरनी इस्लाम, बताइए कि इस्लाम क्या है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अंत शदल्ला इलाहा इल्लल्ला व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्ला व तुकीमस सलाह व तुतियस ज़का व तहज्जल बैत इन इस्तताअता इलैही सबीला। इस्लाम किसे कहते हैं, सबसे पहली बुनियाद, सबसे पहली असास, सबसे पहला उसूल, अंत शदल्ला इलाहा इल्लल्ला व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्ला। देखिए दो चीजें इसमें पाई गई, अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का इकरार करना, एतराफ करना, एतराफ करने के साथ साथ अमली तौर से उसका सबूत पेश करना, और रसूल करीम की रिसालत पर भी ईमान लाना। दीन इस्लाम की सबसे अहम तरीन असास, सबसे अहम तरीन असास अकीदे तौहीद है। एक इंसान नमाजों की पाबंदी का एहतमाम करता है, नमाजों की पाबंदी का एहतराम करता है, सदकात भी देता है, ज़कात की अदायगी भी करता है, रब्बुल आलमीन ने उसे पैसों से नवाजा है, मानो दौलत उसे अता किया है, उसके शुक्र के तौर पर वो हज की अदायगी भी करता है, और इस्लाम के जो दूसरे अरकान है उन सब पर अमल पैरा है, लेकिन अगर उसके अकीदे में झोल है, उसके अकीदे में फसाद है, उसके अकीदे में इनहराफ है, उसके अकीदे तौहीद में कजी है, तो उसकी तमाम इबादतें, नमाज भी कबूल नहीं, सदकात भी कबूल नहीं, रोजे भी कबूल नहीं, ज़कात भी कबूल नहीं, उसकी तमाम अच्छाइयां, तमाम हसनात, तमाम खैरखाइयां सब जाए, सब बर्बाद, सब नाकाबिले कबूल है। तौहीद की अहमियत तो यह है कि इस्लाम कायम ही तौहीद की बुनियाद पर है, हमारे और दूसरे उम्मतों के दरमियान, दूसरी मिल्लतों के दरमियान तमीज किसी की बुनियाद पर है तो अकीदे तौहीद की बुनियाद पर है। और अकीदे तौहीद किसे कहते हैं, शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह, जो मशहूर आलिम दीन है, जिनकी तरफ लोग वहाबियत की निस्बत करते हैं, लेकिन हकीकत में अगर देखा जाए तो यही इमाम मोहतरम है, जब 12वीं सदी हिजरी के अंदर
बारहवीं सदी हिजरी के अंदर, ग्यारहवीं और बारहवीं सदी हिजरी के अंदर लोग शिर्क में मुब्तला थे, कब्र परस्ती में मुब्तला थे और ऐसे ऐसे अफआल, ऐसे ऐसे हरकत अंजाम देते थे कि अगर हम देख लेते हैं, और हम देखते भी हैं, हम देखते भी हैं मुख्तलिफ मजारों पर, मुख्तलिफ खानकाहों पर, मुख्तलिफ आस्थानों पर। तो जो उस दौर में, वो भी कहां पर, नजद के अंदर, हिजाज के अंदर, सऊदी अरबिया के अंदर हालात इस कदर खराब हो गए थे। और लिखने वाले लिखते हैं, कहने वाले कहते हैं, इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की तालीमात को जब लोगों ने ये कहा कि इनकी तालीमात किताबो सुन्नत से हटी हुई है, तो मुहक्किकीन ने तहकीक करना चाहा, कोशिश करनी चाहिए उनकी तालीमात के अंदर खुर्द बुर्द करना चाहा, उनकी तालीमात को गलत अंदाज में पेश करना चाहा। तो किसी ने, लिखने वाले ने लिखा कि मैं लिख रहा था किसी और शख्सियत पर, मैं लिख रहा था सीरत सैयद अहमद शहीद, शाह इस्माइल शहीद और तहरीक शहीदैन पर, लेकिन जब मैं मुताला करते गया, मैं तलाशो जस्तजू करते गया, तो हालात ऐसे पेश आए कि मजबूरन मुझे लिखना पड़ा, इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब एक मजलूम और बदनाम मुस्लिम। ये कौन बयान फरमा रहा है? मौलाना मसूद आलम नदवी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने लिखना चाहा तहरीके शहीदैन पर, लेकिन जब वो तहकीक करते गए, रिसर्च करते गए, तो आखिरकार उनकी तसनीफ तहरीके शहीदैन से पहले इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब पर आ गई। क्यों? क्योंकि इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब सिर्फ और सिर्फ किताब और सुन्नत की तालीमात की तरफ दावत दे रहे थे, लेकिन उनकी इस दावत को, उनकी इस मनहज को, उनके इस तरीके को आधा इस्लाम ने और अपनों ने इतना बोहतान तराशी और इल्जाम तराशियों की जद में कर दिया कि उनकी दावत मशकूक होकर रह गई। तो मोहतरम सामीन, यही इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह हैं। वो कहते हैं कि तौहीद कहते हैं हुआ इफरादुल्लाही सुभानहू बिल इबादा व तर्क इबादत मा सिवा, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत का नाम तौहीद है, व तर्क इबादत मा सिवा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के अलावा दूसरों की इबादत को छोड़ देना, ये तौहीद है। ये इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह। इसी तरह तारीफ करने वालों ने लिखा, दूसरे और उलमा हैं जिन्होंने तौहीद की तारीख में लिखा कि वहदानियत उलूहियत के अंदर, रुबूबियत के अंदर, अस्मा व सिफात के अंदर सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन को एक जानना। रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा व सिफात, ये तीन अस्मा हैं, ये तीन इस्में हैं तौहीद की, जो उलमा ने कुरान मजीद के ततब्बो मुताले तहकीक के बाद निकाली हैं। तो इन तीन किस्मों के अंदर सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन को रब जानना, रब्बुल आलमीन को वाही समझना। मोहतरम सामीन, तौहीद की अहमियत क्या है, तौहीद की फजीलत क्या है? तौहीद है तो उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हदीस हैं, सही मुस्लिम की रवायत है, कहते हैं मन माता, मन माता वो हो यालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल्जन्ना। जिस शख्स की वफात हो गई, अगर किसी शख्स की वफात हो गई, वह यालम और उसे इस बात का पूरा इल्म है कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, दखल अल्जन्ना, क्या हुआ, ऐसा शख्स जन्नत में दाखिल हो गया। दूसरी रवायत, मशहूर तरीन रवायत है, मूसा अलैहिस्सलाम ने, अबू सईद खुदरी रावी हदीस हैं, इब्ने माजा ने और इब्ने हिब्बान और दूसरे मुहद्दिसीन ने इस हदीस की तसरीह की है और फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब्बुल आलमीन से गुजारिश की, रब्बुल आलमीन से फरियाद किया, या रब्बी अल्लिमनी शैयन अज़्कुरुका वादू कभी, ऐ मेरे रब अल्लिमनी शैयन, मुझे कुछ ऐसी चीजें बतला दे, कुछ ऐसी चीजें सिखला दे, अज़्कुरुका वादू कभी, जिनके जरिए मैं तुझे याद करूं, जिनके जरिए मैं तुझे पुकारूं। रब्बुल आलमीन ने कहा कुल या ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ मूसा ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या रब्बी कुल्लु इबादिका यकूलूना हादा, पूरी कायनात, पूरी दुनिया के लोग यही कलमा पढ़ते हैं, यही कलमा दोहराते हैं, मुझमें और गैरों में फर्क क्या है?
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लवन السماوات السبع وامرهن غيري والارضين السبع في كفه ولا اله الا الله في كفه ما لد بهن لا اله الا الله سل موسى لوان السماوات السبع وامرهن غيري सातों आसमान में बसने वाली तमाम मखलूकात मेरे अलावा अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा सातों आसमान और सातों आसमान में बसने वाली तमाम मखलूकात तराजू के एक पल्ले में रख दिए जाए और कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह को तराजू के एक पल्ले में रख दिया जाए मालक बिहिन ना ला इलाहा इल्लल्लाह तो ला इलाहा इल्लल्लाह ये भारी पड़ जाएगा। यह है ला इलाहा इल्लल्लाह की अहमियत कि अगर कोई इंसान पूरी सच्चाई के साथ पूरी अमानतदारी के साथ पूरी सिद्ध दिली के साथ कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का एतराफ करता है कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजों पर अमल पैरा होता है तो रब्बुल आलमीन के नजदीक वो शख्स काबिले कबूल है।